हेलो मिस्टर सुबोध, कृपया अपना फोन उठाइए। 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 हेलो दोस्तों, तो आपको ये रिंगटोन कैसा लगा? अगर आप भी चाहते हैं अपने नाम से रिंगटोन बनवाना तो आप हमें कमेंट कीजिए, हम आपके नाम से रिंगटोन बहुत जल्द बना देंगे। और हाँ दोस्तों, आपको अपने नाम से रिंगटोन बिल्कुल फ्री में बना के देंगे और आप ये रिंगटोन को बिल्कुल सेट कर सकते हैं, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, क्योंकि ये जो मेरा वॉइस है मेरा 30 सेकंड के बाद है।